आज है डे 2 ऑफ रिस्टोरिंग होंडा सिविक 2000। तो प्रीवियस वीडियो में आपने देखा होगा जो हमने काम करवाया था, गाड़ी को वॉश करवाया था और ट्यूनिंग करवाई थी, लेकिन टाइम ज़्यादा हो गया था। तो आज फिर हम लोग निकल पड़े, इंजन का कुछ काम था वो चेक करवाने के लिए। हम मैकेनिक के पास आए, उसने हमने कहा कि कुछ इंस्पेक्शन वगैरह कर दे, इंजन की जो चीज़ें रिप्लेस होने वाली वो रिप्लेस कर दे। लेकिन इतना टाइम हम लोगों ने वेस्ट कर दिया सोचने में कि क्या करना है, क्योंकि हमारा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था। तो हम लोग जब मैकेनिक के पास गए तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका था, तो उसने इंस्पेक्शन की, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा उसने कंज्यूम कर लिया, जिसकी वजह से हमें ये डे 3 पे लेके जाना पड़ा। तो देखें डे 3 पे क्या होता है, कुछ मैकेनिकल काम और भी बाकी हैं, तो स्टे ट्यून।